यहाँ पुश कर रहे थे। अभी स्पाइनस प्रोसेस को यहाँ से साइड से पकड़ के पुल कर दी अपनी तरफ। पुश मतलब धक्का देना, पुल मतलब खींचना। पुश यहाँ से कर रहे थे, पुल ऊपर से करेंगे। ठीक, अभी पुल मेथड में क्या करें, ये स्टेबलाइज कर दिया जो भी वर्टिब्रा को स्टेबलाइज करना है, ऊपर वाले को। नीचे वाली वर्टिब्रा के स्पाइनस प्रोसेस के साइड में रखे हाथ। ये वर्टिब्रा ऐसे गई हुई है, पुल करना है अपनी तरफ। ढीला छोड़ो, ये पकड़े अपनी तरफ लेकर के गए, ढीला छोड़ो, ढीला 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 और ड्रॉप कर दिया।